इंसानी जिसम सिर्फ एक मादी मशीन नहीं है बल्कि रूह के साथ इसका ऐसा वास्ता है कि जिंदगी नाम ही रूह का है असल में और रूह को समेटने के लिए और संभालने के लिए जिसम एक बर्तन की तरह है लेकिन कंट्रोल रूह ही करती है डॉक्टर एक्ल्स ने जो तजर्बे किए अमेरिका में एक नहीं उनका नाम और था याद आ जाएगा जो ब्रेन सर्जरी के जरिए एपिलेप्सी का इलाज किया करते थे बड़े मशहूर नोबेल लॉरिएट हैं वो ये कहते हैं कि फैसलों जो इंसान के हो रहे हैं और उनके अंदर इंसान के अंदर जो मादा है वो महज दिमागी काम नहीं है उसके अलावा हमें किसी वजूद की खबर मिलती है जिसके ऊपर हम उंगली नहीं रख सकते कि ये है और क्या है मगर उसकी मौजूदगी का कति साइंटिफिक इल्म हमें मिलता है और उसने मिसालें दी हैं कि मैंने मिलगी के ऑपरेशन के दरमियान दिमाग के बाद ऐसे हिस्सों के ऑपरेशन किए और उनको काट कर अलग कर दिया जिनके मतलब साइंसदान जानते हैं कि ये फलां अमल का मरकज़ हैं और अगर वो निकाल दिए जाए तो अमल नामुमकिन है लेकिन उसके बावजूद वो अमल जारी रहे जिसका मतलब है कि उस चीज के अलावा यानी दिमाग के एक लोथड़े के अलावा कोई और भी अमर देने वाली चीज अंदर मौजूद है जो दिमाग की अमर देने में मोहताज नहीं है और इसीलिए वो इसको माइंड कहते हैं ब्रेन वर्सेस माइंड ये कंट्रोवर्सी चली आ रही है बड़ी देर से अक्सर जो मादापरसाइंसदान हैं वो इसको तस्लीम नहीं करते वो कहते हैं ब्रेन ही ब्रेन है जो कुछ भी है यही हम अपने तभी असरात के नीचे जिंदा रहते हैं इन्हीं के नतीजे में हम फैसले करते हैं यहीं मर खप जाएंगे मगर जो माइंड के कायल हैं दरअसल वह रूह की बात कर रहे हैं जब मजहबी लोग गुफ्तू करते हैं तो माइंड की बजाय रूह की बात करते हैं ये वो क्या उसके अंदर निज़ाम है हमें इलम नहीं मगर ये पता है कि रू भी ऐसी लतीफ़ चीज़ है कि जिसके ऊपर उंगली नहीं रखी जा सकती तो वो निज़ाम जिसका रू से ताल्लुक़ है वो भी बहुत ही लतीफ़ ऐसी बातें अपने अंदर रखता होगा और उसके जाहरी निशान तो इस तरह कुछ कुछ मिलते हैं कि एक इंसान का दिल जिसके जिसको दिमाग से हमेशा पल्स मिल रही है हर लम्हा जब आपका दिल धड़कता है और तीन चार मुख्तल शक्लों में वो अपने आप को घुमाता है तो उसके लिए दिमाग से एक पल्स इलेक्ट्रिक पल्स आ रही है और उसके नतीजे में है अगर ये पल्स खत्म हो जाए तो दिल को मर जाना चाहिए मगर डॉक्टर जानते हैं कि बाफ़ा हो दिल के अंदर ही दिमाग का मरकज बन जाता है और उस मरकज से यह पल्स चल रही होती है हालांकि दिमाग से कोई नहीं आ रही होती और तजर्बा करने वालों ने उस दिमाग की पल्स को ब्लॉक कर दी है कुल फिर भी दिल के अंदर और एक जगह नहीं जो डॉक्टर माहरीन हैं उनसे मैंने पूछा है हमारे एह दी डॉक्टर बाद सर्जन है हार्ट के उनसे भी मैंने इस इस सिलसिले में अपनी दिलचस्पी की वजह से तफसी तो में बात की तो उन्होंने कहा एक से ज्यादा पैदा हो जाते हैं मरकज और अगर बैक बैकवक दो मरकज पैदा हो जाए तो फिर वो जिंदगी के लिए ख़तरा भी बन जाता है এক্সট্রা সিস্ট্রিবি পেদা হয়ে যাত